क्या आप लोग जानते हैं ब्लैक स्वेलो फिश इकलौती ऐसी मछली है जो कि अपने से डबल आकार की मछली को भी निगल सकती है। तो क्या आप लोग जानते हैं एक मधुमक्खी के दो पेट होते हैं, एक खाना खाने के लिए और दूसरा फूलों से रस निकालने के लिए। आप लोग जानते हैं शुतुरमुर्ग की टांगों में इतनी ताकत होती है कि वो अपनी एक लात मार के शेर को भी जान से मार सकती है। आप लोग जानते हैं ऊंट एक ऐसा जानवर है जो कि इंसानों की तरह थूक सकता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हिट लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब टू आवर यूट्यूब।